कफ, यदि आपको कफ बार बार हो जा रहा है, बार बार हो जाता है और हमेशा हमेशा के लिए आप कफ को खत्म करना चाहते हैं अपने बॉडी से, तो आप दो चीज कीजिए। सबसे पहले आप प्रॉपर नींद लेना शुरू कीजिए। जितना आपका बॉडी का रिक्वायरमेंट है नींद का, उतना आप निश्चित तौर पे लीजिए। और दूसरी बात, आप अपने को मालिश लेना शुरू कीजिए, मालिश करवाना शुरू कीजिए। कहां, किस पार्ट का? तो सर का, कान का और तलवे का। किस चीज से? तो ये देश काल परिस्थिति के अनुसार तेल जो है इस्तेमाल कीजिए। यदि आप पंजाब में रह रहे हैं तो वहां के लिए तेल जो है वो सूरजमुखी का काम आएगा, ज्यादा अच्छा रहेगा। यदि आप बिहार यूपी में रहते हैं तो यहाँ पर सरसों का तेल जो है वो उत्तम होगा। यदि आप साउथ इंडिया में रहते हैं तो वहां पर जो है वो नारियल का तेल का इस्तेमाल कीजिए।